वेलकम फ्रेंड्स, आज हम लोग जानेंगे डाबर च्यवनप्राश के बारे में, जो 41 से भी अधिक आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से बनाई गई है। फ्रेंड्स, यह च्यवनप्राश हमारे प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ावा देता है, जिससे शरीर को बैक्टीरिया, वायरस, धूल और मौसम परिवर्तन के कारण होने वाली खांसी, सर्दी आदि जैसे संक्रमण से बचाता है। थैंक यू।